तो आप सभी लोगों को ये बात भी पता लगा भाई साहब वो जूता मिल गया है, आप लोगों को भी वो वाला जूता चाहिए। ये लेकिन एक तो सेकंड, मैं आप सभी लोगों को यहां पे कह रहा हूं अपनी हरकतें सुधार लो, वरना वही जूता मारा जाएगा, तुम्हें दिया नहीं जाएगा, मारा जाएगा। उस बच्चे से ले आकर के अगले उसमें रिजल्ट में तुम्हें ही मारूंगा मैं, ठीक है। पढ़ाई पर ध्यान दो। तुम्हारी जिस तरीके की हरकत है, तुम्हें जूता खरीदने की जरूरत नहीं है, तुम्हें जूता मारने की जरूरत है, ठीक है। यस, जूता लेंगे ये।